الحمد لله رب العالمين خالق كل مكان مكين وافضل الصلاه واكمل السلام على سيد المرسلين وعلى اله الطيبين الطاهرين واصحابه الاكرمين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ائنكم لتكفرون بالذي خلق الارض يومين خلق الارض يومين وجعل له اندادا استغفر الله قل ائنكم لتكفرون قل ائنكم لتكفرون بالذي خلق الارض في يومين وتجعلون له اندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دقان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طاعين فقضاهن سبع سماوات وأوحى في كل سماء أمرها ذلك تقدير العزيز العليم فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون صدق الله العظيم قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وعلى محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم محترم ازغان ملت عزیز بھائیو ابھی سورہ فصلت جس کو سورہ حامی مسدہ بھی کہا جاتا ہے اس سورہ کے دوسرے رکوع کی ابتدائی چھ آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا آیت نمبر 9 سے 14 یعنی دوسرے رکوع کی آیت نمبر 9 سے 14 آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ان کا ترجمہ ہے کل آپ کہہ دیجئے آپ اعلان کر دیجئے کہ ائنکم لتکفرون بالذی یعنی کس سے کافروں سے کہیے کیونکہ اوپر جیسا کہ چلا رہا ہے ذکر کافروں نے جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اور شریک قرار دیا تھا ان سے کہہ دیجئے کہ کیا تم ائنکم لتکفرون بالذی اس ذات کا انکار کرتے ہو اس ذات کا کفر کرتے ہو اس ذات کے تم کافر بنتے ہو الذی خلق الارض فی یومین جس نے زمین کو 2 دنوں میں پیدا کیا 2 دنوں میں زمین کو پیدا کیا خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا اور تم اس عظیم ہستی اس عظیم ذات کے جس نے اتنی عظیم زمین کو زمینوں کو اور ذکر آ رہا ہے اس کی تفصیل کہ اتنی بڑی قدرت کاملہ والی ذات جو سارے کائنات ہے خالق و مالک کو اس کے ساتھ تم ہمسر قرار دیتے ہو اور تجرون لہو امدادا اس کے بل بند مقابل قرار دیتے ہو اس کا شریک قرار دیتے ہو کہ اور تجرون لہو امدادا ذالک رب العالمین وہ تو سارے عالمین کا رب ہے سارے جہانوں کا رب ہے تمہارا رب تم جس کو اللہ کے علاوہ مد مقابل قرار دیتے ہو وہ بھی ان سب کا رب ہے ذالک رب العالمین وجعل فیہا مزید تفصیل یعنی اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے وجعل فیہا رواسیا 2 دن میں زمین پیدا کیا پھر اس زمین کے اندر اللہ نے پہاڑوں کو گاڑ دیا رواسیہ کے معنی یعنی مضبوط پہاڑ کے جو زمین میں گڑے ہوئے ہو لنگر انداز کرنے کے لیے جیسے کشتیاں جہاں لنگر انداز ہو جاتی ہے اپنے بندرگاہ پر وہاں لفظ یعنی رسا و مرسا استعمال کیا جاتا ہے تو وجعل فیہا رواسیہ من فوقہا اس زمین کے اوپر سے اللہ نے پہاڑوں کو پیوست کر دیا گاڑ دیا وجعل فیہا رواسیہ من فوقہا وبارک فیہا اور اس زمین میں اللہ تعالیٰ نے برکتیں رکھی برکتوں کو پیدا کیا برکتیں رکھی وقدر فیہا اقواتہا پھر اس زمین کے اندر ان یعنی مخلوقات کے رزقوں کا اللہ تعالیٰ نے اندازہ فرمایا یعنی مہیا فرمایا
जिन जिन को जिस जिस की ज़रूरत थी अल्लाह ने उसमें यानी उसमें वदियत फरमाया, वक़द्दर फ़ी अक़वातहा फ़ी अरबाती अय्याम, ये पूरा मिला जुमला चार दिन में हुआ। दो दिन में ज़मीन, दो दिन में पूरे सारी चीज़ें मिलाकर जुमला चार दिन। ऐसा नहीं कि दो दिन में ज़मीन यानी की पैदाइश करके फिर चार दिन में सारी चीज़ें, नहीं, सब मिलाकर फ़ी अरबाती अय्याम चार दिन में। सवाल इसाइली पूछने वालों के लिए मुकम्मल मुकम्मल एक्सा है, यानी मतलब ये कि जो आसमान और ज़मीन की पैदाइश के बारे में पूछते हैं तो आसमान के बारे में अल्लाह ताला का ये जो अल्लाह ताला का जो ये बयान है बिल्कुल नहीं मुकम्मल चार दिन, सवा माने बराबर बराबर, ना तो चार दिन से ज़्यादा ना चार दिन से कम। इतनी बड़ी यानी वसी ज़मीन और उसके सारी की सारी अंदर की चीज़ों को अल्लाह ने मुकम्मल पूछने वालों के लिए ये बराबर है, ये बिल्कुल यानी एक से चार दिन। इसके कई माने बयान किए गए, जब से अक्सा यहाँ पर यानी उमूमी तर्जमा कर दिया जाए फिर तौज़ीह में यानी बहुत सी बातें आएंगी। एक तो यह है कि एक माना, दूसरा माना दूसरे एतबार से, यह अरबी ज़बान की बलागत है किस तरह माना पैदा होते हैं इंशाअल्लाह तफसील बयान किए जाएंगे। दूसरा ये कि साहिल से मुराद हाजतमंद, जो भी हाजतमंद है, साहिल मांगने वालों को भी साहिल कहा जाता है। एक तो सवाल करने वालों के लिए, जो आपसे सवाल किया गया था कि आसमान और ज़मीन को अल्लाह ने कैसे पैदा किया, तो उनके लिए ये है कि चार दिन में अल्लाह ने ज़मीन और ज़मीन के मुतालिक अशिया को पैदा किया, एक एक तर्जुमा। दूसरा तर्जुमा है कि इन जितने मोहताज जितने ज़रूरतमंद है उन सब के लिए एक्सा अल्लाह ने हक रखा है। एक्सा माने सबकी रोज़ी एक एक नहीं, हर एक यानी अपनी अपनी ताकत अपनी अपनी हिम्मत के मुताबिक जो जितनी मेहनत करेगा, लेकिन हर एक के लिए कोई ऐसा नहीं कोई रिस्क से महरूम नहीं। कमी ज्यादती अल्लाह की हिकमत की वजह से हो सकती है, लेकिन अल्लाह ने हर एक के लिए एक्सा सवान माने एक्सा मांगने वालों के लिए जो मुकद्दर अल्लाह ने इसमें रोज़ी रखी है सबके लिए एक्सा हक है। इंसान ही नहीं, हैवानात यानी जितनी जितनी चरिन परिन सब के लिए इसमें हक है। कि उसका अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि सुमस्तवा इलस्समा, अब ज़मीन को पैदा करने के बाद कि अल्लाह ताला इस्तवा इलस्समा, काली इस्तवा अगर माने लफ्ज़ हो तो माने और होते हैं, इला जब आ जाता है इला माने इंग्लिश में उर्दू में की तरफ, इलस्समा आसमान की तरफ टूअर्स, तो माने थोड़ी तब्दील हो जाती है कि अल्लाह ताला आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ, अल्लाह ने आसमान का कज़्द फरमाया मुकम्मल। ऐसा नहीं किसी चीज़ की तरफ मुकम्मल तौर पर अपनी इनायत को मबजूल करने के लिए इस्तवा इला कहा जाता है। अल्लाह ने फिर आसमान की तरफ, आसमान ही नहीं, आसमान बने नहीं, आसमान बनाने के लिए, आसमान के वजूद के लिए अल्लाह ने तवज्जो फरमाई। सुमस्तवा इला समाई वही दुकान, जब क्या था वो आसमान धुआं था जिसको आज की जदीद से गैस गैस खराई 1400 साल पहले कुरान कह रहा है कि वही दुकान उन, वो क्या था आसमान एक दुकान की शिकल में धुआं जिसको कहते हैं दुकान। तो अब अल्लाह ने उस ज़मीन से कहा जिसका जिक्र अभी आ चुका है, खला नहीं इस आसमान से कहा, वली अर्दी और ज़मीन से कहा, इस इन आसमानों से ज़मीन से क्या कहा अल्लाह ने, और एतिया तुम लोग हाजिर हो जाओ, आ जाओ, आ जाओ नहीं अल्लाह के हुक्म के मुताबिक वजूद में आ जाओ, एतिया तो ना करहा, खुशी से आओ या ना खुशी, खुशी से आओ या जबर से आओ, आने आना है ती एतिया तो ना करहा खालता, उन दोनों ने कहा ज़मीन और आसमान दोनों ने कहा अतना तयन, हम सब फिर खुशी से हाजिर हो गए यानी खुशी से वजूद में आ गए अल्लाह ताला के यानी मतलब इस हुक्म से दोनों के दोनों आसमान और ज़मीन अपनी चीज़ों के साथ अतना तयन खुशी से हम यानी आ गए हाजिर हो गए अतना तयन खाल अल्लाह तवन और करह कालता अतना तयन। अब उसके बाद ज़मीन का तो जिक्र हो गया, अब आसमान का जिक्र तफसीली होना है। फ़ख़ज़ा हुन्ना अल्लाह ने, फ़ख़ज़ा हुन्ना अल्लाह ने सबा समावत उन आसमानों को सात आसमानों की सूरत में अल्लाह ने बनाया। फ़क़दाहुन सबा समावातिन वाउहा फ़ी कुल्ली समयिन अमरहा, हर आसमान में अल्लाह ने उस अपने हुक्म को अल्लाह ने वही की हर एक कहीं आसमान, आसमान से मुराद आसमान वाले, ज़मीन से मुराद क्या होता है ज़मीन, ज़मीन वाले तो आसमान के जो फरिश्ते वगैरह जो जो मखलूक है कि जो अल्लाह ताला के मुकर्रर फरिश्ते कि और आम फरिश्ते उन सबको अल्लाह ताला ने जो जो अहकाम उनके मुताबिक होना चाहिए अल्लाह ने उनके अहकाम हुक्म फरमाया। आहुआ फ़ी कुल्ली समयिन अमरहा और ज़य्यन समा दुनिया भी मसावी, और आसमान दुनिया नहीं वो आसमान जो दुनिया के करीब है, जो पहला आसमान, आसमान दुनिया को अल्लाह ने यानी चिरागों से अल्लाह ने मुदंग किया। चिरागों से मुराद क्या है सितारों से, सितारों से अल्लाह ने मुदंग किया। हिफ्ज़न यहाँ पर इसका फेल महदूफ है, अल्लाह ने खूब हिफाजत फरमाई आसमान की, शयातीन वगैरह उसमें दाखिल ना हो सके। हिफ्ज़न ज़ालिक तकदीर अज़ीज़ अलीम, ये सारा का सारा अंदाजा, अंदाजे से मुराद निज़ाम जो अल्लाह ने बनाया है, ये अलअज़ीज़ कौन सी ज़ात का है जो यानी जो सब पर क़ादिर है, अज़ीज़ माने ग़ालिब क़ादिर, मुरादी माना ये इज़्ज़त वाला मुराद लिया जाता है, लेकिन अरबी ज़बान में आम तौर पर गालिब को अज़ीज़ कहा जाता है, जो गालिब होता है प्यारा भी होता है, गालिब यानी मतलब है कि सही तरीके से जो गालिब हो जिसका गलबा यानी मतलब है कि जब के बुनियाद पर ना हो, तो अल अज़ीज़ इसलिए जो अज़ीज़ होता है प्यारा भी होता है, अल अज़ीज़ अल अलीम
इल्म वाला, ये सारा निज़ाम जो बनाया हुआ है, अंदाजा लफ्जी तर्जमा किया जाता है, मुराद माने सारा निज़ाम अजीज अलीम का बनाया हुआ है, अजाली का तफी अजीज अलीम। उसका अल्लाह ताला अपनी कुदरत की चारों यानी आयत में अपने कुदरत कामिला की निशानियाँ बयान कर, जो मकसूद है, मकसूद क्या है, तौहीद की दावत, अल्लाह ताला की दावत, तो वहदानियत की तालीम, जैसे कि ऊपर से चला रहा है, जैसे कि ये सूरह हामिम सज्दा और जितनी मक्की सूरतें हैं उनमें अक्सर मौजू यही हुआ करता है। वही नाराज़ अगर ये काफिर कुफ्फार मक्का और जो इनकी इत्तबा करने वाले एराज करते हैं, अगर मुंह फेरते हैं, तो फकुल तो आप कह दीजिए अंदर तो मैंने तुम्हें डराया, मैंने तुम्हें डराता हूँ, साई उस कड़क से, उस खतरनाक गरजनाक आवाज़ से, कड़क से मुराद यहाँ पर अजाब, उस अजाब से कि साइकत मिसला साइकत आदि हूँ समूद, जैसे कौम आद समूद पर कड़क आई थी, अजाब आया था, उस अजाब से मैंने तुम्हें डराया, डराता हूँ। फिन आरज फ़ल अंदर तक साइकत मिसला साइकत आदि हूँ समूद, और ये जो कौम आद हो कि समूद हो, इस जात रसूल के रसूल आए उनके पास, इम बैनी दी हिम उनके सामने से, अमिनकल्फ उनके पीछे से, एक तो हर तरह से रसूलों ने उनको यानी ईमान की दावत दी, दूसरा माना यह है कि उनके पहले भी रसूल आते रहे, अगले उनके अगले ज़माने में, उनके पिछले ज़माने में रसूल आए कि मुंबई नहीं आई थी, उनका अल्लाह ताबूद इल्ला इस पैगाम के साथ आए कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करना। कालू तो उन काफिरों ने हर ज़माने में जो रसूल आए, तो उस ज़माने के काफिरों ने क्या जवाब दिया, लौशा रब्बुना अगर हमारा रब चाहता, अगर हमारा यानी ईमान हमारे ईमान के लिए अल्लाह ताला किसी को भेजता, अगर हमारा रब चाहता, लअंज़ल मलाइकतन तो फरिश्तों को नाज़िल करता, इंसान को नबी बना के नहीं भेजता। ये उनकी अपना जाम गलत जाम है, गलत दावा है, लांदर मलाइकतन फ़ैन और सुन भी काफिर, क्योंकि अल्लाह ताला को रसूल बनाना मकसूद होता तो इंसानों को नहीं फरिश्तों को भेजता, लिहाजा हम जिस पैगाम के साथ आप तुमको भेजा गया है, यानी ये तुमको नहीं, हर ज़माने के यानी काफिरों ने अपने अंबिया से कहा कि काफिरून कुफ्र करते हैं, नहीं मानते हैं, हम उसको इनकार करते हैं, फ़ैन और सुन भी काफिर। अभी उसके बाद अल्लाह ताला यानी इसी रुकू, अभी एक निसफ रुकू हुआ, रुकू के निसफ हिस्से में अल्लाह ताला ने कौम आद समूद पर जो अजाब आया उसकी तफसील बयान फरमाई, इंशाल्लाह ताला आइंदा दर्स में शामिल होगा दूसरा यानी हिस्सा इसी रुकू का। आइए मुहतरम हाज़रीन, अल्लाह ताला की अदीम निशानियाँ, आसमान और ज़मीन को अल्लाह ने पैदा फरमाई, तो कुरान में बहुत मुकामात पर अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को पैदा करने का जिक्र फरमाया, लेकिन यही वो मुकाम है जहाँ अल्लाह ने यानी आसमान और ज़मीन के पैदाइश की तफसील बयान फरमाई, ऐसी तफसील दूसरे मुकामात पर नहीं, हर कुरान में कई जगह फरमाया अल्लाह ने आसमान और ज़मीन को अल्लाह ने छः दिन में पैदा किया, वलकद खलक़त समावात वल अर्ध फ़ी सित्ती अय्याम, हमने आसमान और ज़मीन को छः दिन में पैदा फरमाया, वहु अल्लज़ी खलक़स समावात वल अर्ध फ़ी सित्ती अय्याम, वही ज़ात जिसने आसमान और ज़मीन को छः दिन में पैदा किया। छः दिन की तरतीब दूसरी आयतों में बयान नहीं की गई, यहाँ तफसील बयान की गई, यहाँ पर तफसील बयान की जा रही, छः दिन में कितने दिन में क्या पैदा किया, कितने दिन में क्या पैदा किया गया, तो इसमें तफसील बयान, अहादीस में फिर और मजीद तफसील आती है कि कौन से दिन क्या पैदा किया गया। तो अब आइए अल्लाह ताला की अदीम कुदरत, इतनी अदीम कायनात जो आसमान और ज़मीन पर मुहित है, तो यकीनन जो इतनी अदीम कायनात को बनाने वाला वही इबादत का मुस्तहिक है, वही सारे कायनात खालिक व मालिक है, सब उसके मखलूक है, सब उसके मरबूब है, मखलूक मरबूब कैसे उसके बराबर मद्दे मुकाबले हो सकती है, कैसे उसके ज़ात और सिफात में शरीक हो सकती है, कैसे माबूद हो सकती है, कैसे इलाह हो सकती है। ये असल आयत का मकसद ये है, मकसद ये है कि जैसे कि आप अपने ईमान की ताज़ी के लिए बहुत सी बात साइंस की बातें बयान की जाएंगी, मकसद यह साइंस की बातें बयान करना नहीं है, मकसद यह है कि एक तो ये कि काफिरों को पता चल जाए कि ये कलाम किसी बंदे का बनाया नहीं है, अल्लाह का कलाम है। यकीनन आज जिस बारे में साइंस आज सोचती है, तो 1400 साल पहले इस्लाम ने कुरान ने बता दिया कि आज तमाम के तमाम यानी मतलब है कि दुनिया के साइंटिस्ट हैरान हैं, ये सारी बातें कैसे पता चली, यकीनन वही के बगैर पता नहीं चल सकती है, अल्लाह के बताए बगैर नहीं पता चल सकती है। तो चुनाचे ये कई यानी यूरोप में दुनिया ही कई लोगों को ईमान का सबब बन गया, इसे कम से कम इतना तो हुआ कि ये बात और है कि दुनिया के मफादात की वजह से इस्लाम नहीं लाए, लेकिन उन्होंने ये ख्याल आया कि यकीनन ये मजहब हक है, कभी हसद की वजह से किसी और असबाब की वजह से इंसान यानी हक को तस्लीम नहीं करता, लेकिन उसका दिल मानता है कि ये हक है, लेकिन इसकी वजह से वो मोमिन नहीं कहलाता है। तो चुनाचे अल्लाह अब आइए यानी आयत करीमा की मुख्तसर सी तफसीर की तरफ हम आगे बढ़ें। अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि कुल इन्नकुम, जैसे कि आप अभी ऊपर गुजर चुका है कि कुल इन्नमा अना बशरुन मिसलुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन फस्तकीमू इलैहि वस्तग़फिरू, कि जब उन्हें यानी आप यह ऐलान फरमा दो कि यानी मतलब है कि ये तुम्हारा माबूद एक माबूद है, उसी अल्लाह ताला की वहदानियत की अल्लाह ताला ने यहाँ पर कुदरत के दलाइल को बयान फरमाया। कुदरत के दलाइल में अल्लाह ताला की ये अजीम आसमान और ज़मीन का पैदा किया जाना है,
जमीन और आसमान को अल्लाह अकुल आइन नकुम, क्या तुम इनकार करते हो बिल्लज़ी उज़्ज़ात का अल्लज़ी खलक़ल अर्ध फ़ी यौमैन, जिसने ज़मीन को दो दिन में पैदा किया। जुमला मुकम्मल आगे चल के दूसरी आयत में आ रहा है चार दिन, जमीन जमीन नफ्स ज़मीन, नफ्स ज़मीन को अल्लाह ताला ने दो दिन में पैदा किया। कौन से दिन में पैदा किया? अहदीस करीमा में आता है कि इतवार से इसकी इब्तदा हुई, इतवार और पीर के दिन पैदा किया। उसके बाद यानी दो दिन में अल्लाह ने पहाड़ वगैरह चश्मे नहरें वगैरह दो दिन में पैदा किए। तो वो कौन सा दिन है? इतवार पीर के मंगल चाशमक। उसका अल्लाह ताला फिर आगे चल के जो आसमान का जिक्र फरमाया दो दिन में पैदा किया, वो कौन सा दिन है? जुमेरात और जुमा। फिर आसमान और ज़मीन में हफ्ते के दिन कुछ पैदा नहीं किया गया। तो चुनाच इतवार से लेकर यानी जुमे तक सारी इतनी अजीम कायनात की तकलीफ, वरना अल्लाह चाहे तो कुल कहते ही इसका वजूद ये छः दिन की भी जरूरत नहीं है, वजूद आ जाता। लेकिन अल्लाह ताला अपने बंदों को बतदरीज किसी चीज़ की हासिल करने, बतदरीज किसी चीज़ को पाने की तरगीब के लिए अल्लाह ताला ने, क्योंकि आलम अजबाब है, अजबाब के अख्तियार करने के लिए अल्लाह ताला ने इस सारी कायनात को आसमान और जमीन को छः दिन में पैदा किया। वरना अल्लाह के पास तो अल्लाह ताला कुरान करीम फरमाता है कि अल्लाह ताला किसी चीज़ के बारे में कुन फरमाता है तो वजूद में आ जाती है। जैसे अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम को उनके माँ बाप वगैरह कोई नहीं थे, बगैर उसके नहीं अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमा दिया, ऐसे ही ज़मीन और आसमान को अल्लाह ताला मान इतने दिन आन उतनी अपने अल्लाह ताला यानी जैसे इरादा फरमाता वजूद में आ जाता। लेकिन अल्लाह ने मखलूक की मसलियत के लिए अल्लाह ने हिकमत के तखरे के तौर पर अल्लाह ने यानी छः दिनों में आसमान और ज़मीन को पैदा किया। तो तुम ऐसी अजीम ज़ात का इनकार करते हो जिसने ज़मीन को दो दिन में पैदा किया। फिर वतजनुल्लहु अंदाज़ा, और तुम उन्हें उसके साथ हमसर मुकाबिल मद्द मुकाबिल करार देते हो। यानी अंदाज़ा लगाइए कि उनकी अकलों का, कि आगे चल के आप सुन चुके हैं कि यह कैसी कौम है जो पत्थर और यानी कंकर और लकड़ियों को तो अपना माबूद बना लिया, और किसी बशर को नबी बनाकर भेज दिया तो उनकी अकल ने इनकार कर दिया कि बशर नबी कैसे हो सकता है। पत्थर और यानी मतलब कंकर वगैरह दुनिया की अशिया तो माबूद बन जा सकती है उनकी निगाह में, लेकिन ये कि बशर नबी नहीं हो सकता, बशर रसूल नहीं हो सकता। आगे चल के अल्लाह ताला फरमाता है कि हर जमाने के रसूलों ने यही कहकर उनकी नबूवत का इनकार कर दिया, ये तो बशर नबी कैसे हो सकता है, बशरियत रिसालत कैसे हो सकती है। जैसे कि आज कलमा पढ़कर ये कहते हैं कि बशर नूर कैसे हो सकता है, बशर नूर कैसे हो सकता है, तो बशर यानी अल्लाह के नबी रूस नूर भी हो सकते हैं, अल्लाह ताला बशर को इंसान भी बना सकता है। बशरियत और रिसालत नबूवत दोनों तजाद नहीं, दोनों जमा हो सकते हैं। इसी तरह बशरियत नूरानियत में तजाद नहीं, दोनों जमा हो सकते हैं। ये ज़हन में रखिए, दोनों जमा हो सकते हैं। उसे समझेंगे कैसे जमा होती है? हदीस जिब्राइल तो आपने तफसीर से नहीं तो इशारा दुनिया सुना, हदीस जिब्राइल, हज़रत जिब्राइल सलाम क्या सबसे पहले हज़रत जिब्राइल ये कहकर आए कि मैं अल्लाह का फरिश्ता हूँ, इंसानी शक्ल में आए। साहबा हैरान थे कि कैसा ये शख्स है जिसको हम पहचानते भी नहीं, तो सफ़र के आसार में नहीं, नहीं ना कपड़ों पे धब्बे है, नहीं कपड़े वाइट है, बाल काले है, फिर एक अल्लाह के नबी से ईमान इस्लाम एहसान के बारे में सवाल कर रहा है आके ये शख्स। इस शहर का अगर रहता तो हम कोई भी पहचानता था, कोई पहचानता भी नहीं। फिर अगर ये शहर का नहीं है, बाहर से आया, तो सफर के आसार भी नहीं। जब चले गए तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अल्लाह के नबी ने फरमाया कि क्या तुम जानते हो आने वाले कौन थे? ये हज़रत जिब्राइल थे, तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए। सैयदुल मलाइका ये कौन है? नूर है। तो नूर और बशरियत जो आर्जी तौर पर जमा हो सकती है, हमारी हिदायत के लिए जमाने तमील के लिए क्या बशरियत नूरानी जमा नहीं हो सकती? यकीनन जमा हो सकती। कई ऐसे मौके पर नहीं फरिश्ते किसकी शिकल में आए? इब्राहिम अलैहिस्सलाम का फरिश्तों की जमात आ गई, इतनी कई वाकियात है। तो ये बता दिया अल्लाह ताला, जैसे बावजूद उनकी असल नूर होने के बावजूद बशरियत जमा हो सकती है, तो क्या अल्लाह के नबी जो सैयदुल अंबिया है नूर होकर भी क्या बशर नहीं हो सकते? यकीनन हो सकते, बल्कि उनके नूर को पहले पैदा फरमाया। बशरियत का लिबास यानी पहना कर इस आलम में सारी इंसानियत की तालीम तबलीग के लिए भेजा। तो अब यानी अब अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि अब उसके बाद यानी दो दिनों के बाद वजअला फीहा रवासिया मिन फौकिहा, उस दो दिनों में ज़मीन बनाई गई। फिर बकिया दो दिनों में अल्लाह ताला तीसरे दिन अल्लाह ताला ने उनमें पहाड़ों को पेवस कर दिया। वजअला फीहा रवासिया मिन फौकिहा वबारक फीहा, उस ज़मीन में अल्लाह ने बरकतें रखी। अल्लाह ने यानी तमाम की तमाम मखलूकात के रिस्क मुकद्दर फ़क़द्दर नफ़ी अक़वातहा फ़ी अरबैत अय्याम, ये सारे के सारे चीज़ें चार दिन के अंदर हो गई। सवाल इस साहिल ये सब चीज़ें एक साहब पूछने वाले में जाला बनाया इसमें पहाड़। अगर इसका सवाल ये अरबी जबान ही कि यह बलागत या इसका ताल्लुक जाला से हो जाता है
तो जो आपसे सवाल करते हैं कि जमीन कितने दिनों में बनाई गई, ये मुकम्मल चार दिनों में, कमी बेशी को नहीं, पूछने वालों को लो बता दो कि जाला या सारी की सारी चीजें चार दिन में। जाला का ताल्लुक रिस्क से होता है, कद्दर फीहा, ये अरबी जबान ही के अंदर एक खसूसियत, क्योंकि अरबी सवाल सवाल का ताल्लुक कद्दरा से होता है, माने उसके दूसरे हो जाते हैं। वो क्या माने हो जाते हैं? माने हो जाते हैं कि हर एक का अल्लाह ने रिस्क मुकद्दर किया है। छोटे से छोटे कीटे कीड़े को भी सवाल हम सोच नहीं सकते कि रिस्क कहां से आता है। जैसे एक शायर ने कहा, सफीर पत्थर के कीड़े को गजा मिलती है पत्थर से, पत्थर के अंदर भी अल्लाह तक गजा पैदा, पत्थर के अंदर मुसलसल का वाकया है कि हैरान हो गए कि अल्लाह इसके अंदर कैसे पैदा हुआ। अल्लाह ने करिश्मा बताया कि कैसे अल्लाह ने पत्थर के अंदर भी उसके अंदर सब्जे की सूरत उसके लिए पता किया। तो सफी पत्थर के कीड़े को गजा मिलती है पत्थर से, किसी का रिस्क रुक सकता नहीं अल्लाह से अकबर से, किसी का रिस्क रुक सकता नहीं अल्लाह से अकबर से। इस तरह तमाम कायनात का इसमें हक है। इस आयत सवाल इसराइली, अब आइए इस आयत करीमा का यानी तौज़ीह तर्जुमे के बाद चंद यानी बातें, यानी जिसका ताल्लुक रिवायतों से भी है, जिसका ताल्लुक साइंस से भी है, यानी एक मुख्तसर सी उस पर हम रोशनी डाल। वो ये कि यहूदियों की एक जमात, जैसे कि अल्लामा इब्न कसीर और दूसरे मुफस्सिरीन ने इस रिवायत को बयान किया, अहादीस की किताबों में कंजुल उमाल में रिवायत मौजूद है, रूहुल मानी वगैरह में ये रिवायत मौजूद है, तफासिर में अब्दुल मंसूर वगैरह में आपको रिवायत मिलेगी कि यहूदी एक मरतबा अल्लाह के नबी की बारगाह में आए और कहने लगे कि अल्लाह ताला ने ये आसमान और ज़मीन कैसे पैदा किया। अल्लाह उस वक्त अल्लाह ने आयात नाज़िल फरमाई, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ज़मीन को अल्लाह ताला ने दो दिन में बनाया, तीसरे दिन अल्लाह ताला ने पहाड़ों को बनाया, तीसरे दिन अल्लाह ताला ने पहाड़ों को बनाया, चौथे दिन अल्लाह ताला ने चश्मे वगैरह यानी जो ज़मीन के मुताल्लुक सारी चीज़ें गज़ाएँ वगैरह नहरों वगैरह को पैदा किया। इस तरह चार दिन के अंदर तकमील हुई अल्लाह ताला ने, फिर दो दिन में आसमान बनाया, तो कौन से दिन? जुमेरात और जुमे के दिन आसमान बनाया, जुमेरात के दिन पूरा आसमान बना दिया गया, जुमेरात के दिन आसमान बनाया गया, जुमे के दिन अल्लाह ताला ने आसमान से के चाँद सूरज सितारे फरिश्ते वगैरह को पैदा किया। और दूसरी बात के मुताबिक जुमे ही के आखिरी सात में अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, क्यों? कि सारी कायनात का मकसूद कौन? इंसान है। इसलिए कि सबसे आखिर में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम क्यों पैदा किया? आपकी आमद से पहले ही आपका इंतजाम कर दिया गया कि नौशा तो की मजलिस तो होने वाली है एक महीने के बाद। इंतजाम कब होते हैं? एक महीने से शुरू होते हैं, उसी एक दिन की मजलिस के लिए एक महीने से अहतमाम किए जाते हैं, उसी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के लिए सारे अहतमाम किए जा रहे हैं, ज़मीन बनाई जा रही है, आसमान बनाया जा रहा है। तो हकीकत देखा जाए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की असल हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो सबसे आखिर में कौन आए? तो कौन सी मखलूक को पैदा किया? फरिश्तों के बाद, जिन्नों के बाद, यहाँ तक के हैवानात के बाद भी, क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से आने से पहले ज़मीन में कौन थे? चरिंद, परिंद, हैवानात, जिन, जिन्हों का गलबा था। तो अब जो मकसूद हुआ करता है आखिर में भेजा जाता है, और सबसे पहले सारी कायनात से पहले, आसमानों से पहले, जमीनों से पहले, अर्श से पहले, फर्श से पहले, कुर्सी से पहले, लहू कलम से पहले किसी को पैदा किया तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा किया। और हमारे नबी तो सारे अंबिया का मकसूद है, खाली इंसानियत का मकसूद नहीं, इमामुल अंबिया है। इसलिए पैदा पहला पहले पैदा करके सारे जहानों में आपको आखिरी भेजा, आपके बाद कोई नबी आने वाला है, क्यों? आपके लिए सारी कायनात सजाई गई, ये जमीन का फर्श बिछाया गया, ये आसमानों का अल्लाह ताला कायमा नसब किया, इसी आसमानों के अंदर चांद और सूरज वगैरह के सितारे वगैरह अल्लाह ने बनी, सितारों की रोशनियां पैदा फरमा दी, सब किसके लिए? इसलिए सबसे आखिर पहले यानी आखिर में कौन तशरीफ लाए? अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मकसूद इंसान ही है, इंसान ही मकसूद कायनात है हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब उसके बाद अब देखिए, यहूद हमेशा ये तबीयत में गुस्ताखी रखी गई है, हमेशा गुस्ताखी करते रहे। जब अल्लाह के नबी यहाँ तक बयान फरमाए, जुमे के दिन आसमान की मुतालिक चीज़ों को बयान किया, तो उसके बाद क्या हुआ? फिर उन्होंने कहा कि सुम्मत सवाल अर्श, अल्लाह ताला अर्श की तरफ जो किसान के लायक। उसके बाद यहूदी ने कहा, अगर और एक बात भी फरमा देते तो आपकी पूरी बात बिल्कुल सच्ची हो जाती थी, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। और एक बात को इज़ाफ़ा कर देना था, वो अपने अकीदे के मुताबिक कह रहे। अब उसके बाद ये कह दो कि हफ्ते एक दिन अल्लाह ने आराम किया, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। इंसान जैसे थक जाता है तो आराम की जरूरत होती है, समझ रहे हैं? ये अंदा लगाइए, नबी तो नबी, अल्लाह की शान के बारे में भी इस किस्म के तियारा रखते हैं जिसको जूस कहा जाता है। फिर अभी भी यानी यहूदियों का ये कहना है कि अल्लाह ने आराम किया, कौन से दिन?
हफ्ते के दिन अल्लाह के नबी गजबनाक हो गए, क्योंकि अल्लाह की शान में गुस्सा भी पसंद करते हैं। अल्लाह के नबी के बारे में कुछ कहा जाता था तो अल्लाह ताला के नबी इंतकाम नहीं लेते थे, गजब नहीं आते थे, लेकिन अहादीस से करीमा में आता है कि जब अल्लाह की शान अल्लाह से उतार होकर कोई बातें होती तो गजबनाक हो जाती, तो गजब में आ गए यहूद की इस बात पर। तो अल्लाह ताला ने अपने नबी की तसल्ली के लिए अल्लाह ने क्या किया कि 26वीं पारी के अल्लाह ताला इन आयात को नाज़िल फरमाया। कौन से आयात को? के बल्कि 27वीं पारे में है, वलक़द खलक़ना समावाती वल सूरह काफ 26वीं पारे में, 26वीं पारे अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वलक़द खलक़ना समावाती वल अर्दा अमा बैनहुमा फी सित्तति अय्याम अमा मस्सना मिन लुग़ूब फ़ज़बिर अला मा यक़ूलूना सब्बिह बिहमदि रब्बिका क़ब्ल तुलू शम्सि क़ब्ल ग़ुरूब। आयत करीमा का तर्जुमा अच्छी तरह सुनिए। यकीनन हमने आसमान और ज़मीन को 6 दिन में बनाया, लेकिन ये 6 दिन में जो बनाया ये तो अभी बताया गया कि मसलियत हिकमत है। अमा मस्सन में लोगों किसी किस्म की थकन हमें नहीं पहुंची जो आराम की जरूरत हो। ये यहूदियों का अकीदा है कि आराम के लिए 7वां दिन फ्री कर दिया, जैसे दुनिया में 6 दिन थक जाते हैं तो 1 दिन तातील लेते हैं 7वां दिन। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह के बारे में ख्याल ना करे। अल्लाह ने खुले तौर पर तब्दील कर दी अमा मस्सन में लोगों, तो अब यकीनन अल्लाह की शान में जब ऐसे गुस्ताख की जाती है तो अल्लाह के नबी से बढ़कर कोई गजबनाक हो सकता है? अल्लाह के नबी के दिल से बढ़कर किसी को तकलीफ हो सकती है? तो अल्लाह ने तसली देते फरमाया, फज़ब अला मा यक़ूलूना, जो कह रहे हैं इस पर सब्र कीजिए। अब सब्र कैसे होता है इंसान का? हम क्या करते हैं? तकलीफ हो तो रोते बैठते, रोते बैठे तसली नहीं होती, तकलीफ तो रोते बैठते ना मेरे और चार को मिलाते रोने के लिए, इससे तकलीफ जाने वाली नहीं, फिर अज्र भी नहीं मिलने वाला है शक्वे की वजह से। तकलीफ तो क्या रोने से तो खत्म नहीं होने वाली है। अल्लाह ने फरमाया फज़ब अला मा यक़ूलूना, इनके कहने जो ये कह रहे हैं कि बकवास पर सब्र कीजिए, और सब भी हमदी रब्बी का अपने रब की हमद के साथ अल-तस्बीह बयान कीजिए सूरत के तुलू होने से पहले, सूरत के गुरूब से पहले, क़ब्ल तुलू शमसी क़ब्ल गुरूब। यही वजह है कि औलिया अल्लाह कसरत से इसमें जिक्र अज़कार में मशगूल होते हैं। बड़ी बड़ी हम तो अमल करना बहुत मुश्किल है। एक तफ़सीर भी बयान की गई, कुरान करीम में जहाँ तस्बीह के साथ तहमीद का जिक्र आता है तो नमाज मुराद होती है, नमाज पढ़िए, कम अज कम कुछ नहीं कर सके तो फजर और असर को पाबंदी से पढ़िए, सोते मत रहिए। असर में ट्यूशनों में और यानी मतलब बच्चे और कारोबार वाले दुकानों में और बच्चे में और जो बच्चे जो मैदानों में वहां लाए मत कीजिए, पहले नमाज पढ़िए असर की, कहीं जाहिर ना हो जाए। ये दोनों वक्त वो नाजुक को धैर्य के लिए, तिजारत जोर पर होती है, तफरी करने वालों के लिए सारी दुनिया के मनाजिर अपने तरफ खींचते हैं, दुनिया के बहुत से मन हर एक मशगला होता है असर का। तो इसलिए यहाँ पर बताया गया कि दो वक्त वो तो जो दो वक्त नमाज का इस्तेमाल करता है पांचों का आसान हो जाते हैं। ये तो अल्लाह ताला ने अपने रबी पाक से फरमाया, लेकिन तालीम तो सारी उम्मत के लिए। दो वक्त जो नमाज की पाबंदी करता है फजर असर और फरिश्तों के तहमीद के बदलने का वक्त होता है। अगर आपको रोजाना हाजिर डलाना है कि मस्जिद के दरवाजे पर रहते हैं कौन आया कौन नहीं आया, ये दो वक्त हाजिरी, फजर के फरिश्ते असर को चले जाते हैं, फिर असर को दूसरे फरिश्ते आते हैं जो फजर तक रहते हैं, फिर फजर शिफ्ट सिस्टम है दो वक्त फजर और असर, तो सब भी बिहमदि रब्बिका क़ब्ल तुलू शम्सि क़ब्ल ग़ुरूब। देखिए इस वक्त क्या सब्र का क्या तरीका है? सब्र का यह तरीका है कि इबादत में जो मशगूल हो जाता है दुनिया की कोई गम उसे नहीं सताता, दुनिया के हर किस्म के गम को गलत करने के लिए तस्बीह तहमीद से बढ़कर कोई इलाज नहीं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु एक मरतबा रास्ते से गुजर रहे थे, सफर का आलम था, किसी ने इत्तला दी कि आपके छोटे से बच्चे का इंतकाल हो गया। एक तो बच्चे का इंतकाल होना इंसान के लिए एक तकलीफदा होता है, फिर सफर में, फिर ऐसा सफर के जहां से इस जमाने की तरह नहीं कि आप वापस आ सके आसानी से, और सफर में इत्तला दिया जाना और तकलीफदा हो जाता है। तो फौरन आप सड़क के किनारे आए, दो रकात नमाज शुरू किए, और हमेशा जितनी पढ़ते थे उससे लंबी पढ़े, हमेशा जितनी दो रकात नमाज पढ़ते थे। साथी हैरान हो गए, बच्चे के इंतकाल की इत्तला मिली, एक तो नमाज में मशगूल हो गए, दूसरे के नमाज आधे से ज्यादा यानी लंबी पढ़ दिए। तो हम ये क्या वजह है? नमाज के बाद पूछा, फरमाया कि यकीनन मेरे बच्चे का इंतकाल हो जाना मेरे लिए यकीनन तकलीफ का सबब है, सदमे का सबब है। अल्लाह ताला फरमाता है, याहिल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्री वस्सलाह, ऐ ईमान वालों सब्र के जरिए से मदद तलब करो, नमाज के जरिए से मदद तलब करो, इन्नल्लाह मास्साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। यकीनन मैं यानी जानता हूँ जो अल्लाह ने फरमाया कि तकलीफ के वक्त सब्र के साथ नमाज से मदद करने तलब करने का हुक्म दिया गया, इसलिए नमाज से बढ़कर कोई शेख तसली वाली नहीं हो सकती। इसलिए मैंने नमाज पढ़ी और नमाज को दराज कर दिया ताकि मेरे दिल को तस्कीन मिल जाए। तब यहाँ ये रिवायत खत्म हुई। अब
यकीनन ये बिल्कुल बात साफ है कि पैदाइश के बारे में जो अल्लाह ने बयान फरमाया। अब रहा है कि एक ये इस बारे में गर्चे के इख्तलाफ है, लेकिन अक्सर मुफस्सिरीन जिसमें खुद तर्जुमान कुरान हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला जैसे अजीम सहाबी भी है कि ज़मीन को पहले पैदा किया या आसमान को पहले पैदा। बाद मुफस्सिरीन इस तरफ गए कि आसमान को पहले पैदा किया, लेकिन वो कुरान करीम के सूरह नाज़िआत की आयत की वजह से। लेकिन हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला ने बहुत अच्छा जवाब दिया आपने। अक्सर मुफस्सिरीन की राय यही है कि कुरान करीम में तीन मुकामात ऐसे हैं जहाँ तरतीब बयान की गई। एक तो ये कि पहले पारे में हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअ, और अल्लाह ने यहाँ सूरह फ़ुस्सिलत तीन सूरह नाज़िआत। तो एक शख्स आकर मुख्तलिफ़ किस्म के एतराज़ करने लगा, उन्हीं एतराज़ में से एक ये है हम कुरान में तज़ाद पाते हैं, इख्तलाफ़ पाते हैं। अंतुम अशद्दु ख़ल्क़न अम अस्समाउ बनाहा रफ़अ समका फ़सवाहा वअख़रज़ लैलहा वअख़रज़ ज़ुहाहा। अल्लाह ने आसमान की पैदाइश का जिक्र करके फरमाया कि वला ज़बादा ज़ालिका दाहा, तो उसका ज़मीन को अल्लाह ताला ने फैलाया। ज़मीन आसमान की पैदाइश के बाद अल्लाह ने ज़मीन को फैलाया। इन दोनों आयतों में क्या फरमा रहा है, पहले ज़मीन फिर आसमान की तरफ अल्लाह ने मुतवज्जे हुआ, अल्लाह इरादा फरमाया आसमान को पैदा किया। और पहले पारे में हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअ, वही ज़ात जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन में हर चीज़ पैदा कर दी तमाम चीज़ों, हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम तुम्हारे लिए पैदा की जो कुछ ज़मीन में है, फिर सुम्मा इस्तवा इला समाई कि अल्लाह ताला आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ। तो ये दोनों आयतों में तो बताया जा रहा है कि ज़मीन पहले पैदा हुई आसमान बाद में, लेकिन सूरह नाज़िआत की आयत बता रही है कि आसमान पहले ज़मीन बाद में। आपने प्यारा जवाब दिया, इसलिए फहम कुरान अरबी ज़बान के काली तर्जुमे से नहीं आता है। फहम कुरान के लिए सहाबा अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत सहाबा अइमा की तफसीर के बगैर कुरान का फहम हासिल नहीं हो सकता। उन्होंने फरमाया ज़मीन को पहले पैदा किया और ज़मीन को फैलाया गया बाद में। यहाँ पर अल्लाह ने पैदा करने का जिक्र नहीं फरमाया, आसमानों की तख्लीक के बाद इतनी वसी जमीन है, बल अर्ज़ बादा ज़ालिका उस आसमान की पैदाइश के बाद दहाहा अल्लाह ने जमीन को फैलाया, पैदा क्यों नहीं फरमाया। पैदा तो पहले पैदा किए गए, लेकिन उसको फैलाया गया कम उसके बाद फैलाया, यानी मतलब बहुत बेशुमार मखलूकात अल्लाह ने पैदा फरमाया। इस तरह मुफस्सिरीन की एक बड़ी जमात यही कहती है कि जमीन, अब जमीन को पहले कैसे पैदा किया ये पूछने की जरूरत नहीं, अल्लाह ने जब पैदा किया तो क्यों वगैरह का पूछने की जरूरत नहीं। लेकिन इंसान की आदत होती है कि हिकमत मालूम हो जाए तो मजीद, यानी मतलब इसके अंदर शौक जब्बा पैदा होता है और मजीद अल्लाह की कुदरत पर और यकीन की कैफियत पैदा हो जाती है। तो वरना इंसान बगैर यानी किसी चीज़ का सबब ना भी मालूम हो तो उन सारी चीज़ों को मानना ये ईमान का ये तकाज़ा है। अब सुन लीजिए कि ये अल्लाह ने हमें तालीम दी है, जब घर बनाया जाता है तो पहले बुनियाद बनाई जाती है फिर छत बनाया जाता है। आसमान को अल्लाह ने छत बनाया, उजाला समा सक्षम महफूजा, हमने आसमान को एक महफूज छत बनाई। पहले छत नहीं बनाई जाती, पहले बुनियाद डाली जाती है, बाद में दीवारें वगैरह कायम करके छत बनाई जाती है। अल्लाह ताला चाहे तो पहले छत से भी शुरू कर फरमा सकता, लेकिन हमारी तालीम के लिए पहले बुनियाद रखी। बुनियाद क्या है, जमीन है, और बनाया किसके उसके छत। फिर ये छत बहुत बड़े अहतमाम से बनाया जाता है, इसलिए अहतमाम का जिक्र फरमाया। लेकिन उस दो दिन तीन दिन में छत बनाते नहीं बढ़ते, एक दिन में सब कर साफ कर देना पड़ता, इसलिए एक दिन में पूरा आसमान बना दिया गया और जमीन को मकसूद है दो दिन बनाई। क्योंकि पैदा करना ना आसमान मकसूद है, ना चांद है, ना सितारे, ये सब किसके लिए पैदा किए, अहले जमीन। अहले जमीन किसके लिए, इंसानों के लिए, इसलिए जमीन दो दिन में बनाई गई और आसमान एक दिन में बनाया गया। इससे एहतमाम मालूम होता है, इससे पता चलता है कि मकसूद कौन है, ये पैदाइश का इंसान है। मकसूद होने की वजह से पहले उसको पैदा किया गया, बाद में आसमान को पैदा किया गया, इसको दो दिन में पैदा किया गया, उसको एक दिन में। फिर दूसरी चीज मानिए आसमान से मुताल्लिक चीजों को जुमे के दिन, और जमीन से मुताल्लिक चीजों को चाहशंबे जुमे, और चाहशंबे के दिन खास खबर मंगल और चाहशंबे के दिन इतवार। फिर तो चाहशंबे के दिन दूसरी बात में आता है, जैसे चश्मे नहरे वगैरह भी जिस रिवायत को सुने हैं उससे अलग दूसरी बात में आता है। चाहशंबे को अल्लाह ताला ने, क्योंकि पहाड़ों के अलावा जब मुख्तलिफ चीजों को पैदा किया तो एक चीज नहीं होगी, कई चीजें होंगी, उन्हीं में से एक है कि अल्लाह ने चाहशंबे के दिन नूर को पैदा किया। अल्लाह ने, मैं इसलिए कह रहा हूं आज खुसूसन औरतों में चाहशंबे को मनहूस समझा जाता है। इंशाल्लाह ताला आइंदा की तफसीर बयान किया जाएगा कि फी नफ्सी ही ये दिन मनहूस नहीं है, इंसान के आमाल मनहूस हुआ करते हैं, नहूसत गुनाहों की वजह से हुआ करती है। तो मूमन बहुत से काम चाहशंबे को नहीं करते। सुन लीजिए रूह बयान में रिवायत है, अगर ज़ईफ भी है तो फजाइल अमाल में, ये फर्द वाजिब तो नहीं है कोई चीज़, फजाइल अमाल में मुस्तहब चीज़ों में इन रिवायतों को कबूल किया जा सकता है, कबूल किया भी जाता है।
तो चुनाचे जैसा कि एक रिवायत में आता है कि एक रिवायत में आता है कि एक मुहद्दिस ने रिवायत को पढ़ा, क्या पढ़ा कि चाहशम के दिन नाखून नहीं काटना चाहिए कि बर्स की बीमारी होती है। तो उन्होंने कहा कि हदीस ज़ईफ़ है और उन्होंने चाहशंबे के दिन नाखून काटा, उन्हें बर्स की बीमारी हो, उन्हें बर्स की, अगर वो शकुशुबा नहीं करते चाहशंबे के दिन काट लेते तो ना होती बीमारी, बीमारी ना होती। लेकिन हदीस में शक की वजह से अल्लाह ने के तरफ से यह सरजनिश की गई कि तुम ऐसे हदीस में सिर्फ शक करके अमल कोई काम मत करो, ये बताने के लिए। और चाहशंबे के दिन नाखून उन्होंने काटा, बर्स की बीमारी होती। अब रहा कि आइए मैं अर्ज करता हूँ, तो चाहशंबे के दिन इल्म को पैदा किया गया, नूर को पैदा किया गया। और इल्म क्या है? नूर है। इल्म क्या है? नूर है। नूर की नूर से निस्बत होती है कि यही वजह है कि अक्सर उलमाए दीन तालीम की इब्तिदा कब करते हैं? चाहशंबे के दिन। आज भी जामी निजामिया में तालीम का पहला दिन जो मुकर किया जाता है कौन सा दिन? चाहशंबे का दिन। चाहशंबे का दिन बुरा नहीं, बल्कि रिवायत यहां तक आई है, साहिब तफसीर रूहुल बयान ने फरमाया जो जिस काम की इब्तिदा चाहशंबे से होती है वो काम पूरा होता है। क्योंकि आमतौर पर तालीम ऐसा नाजुक मसला है, एक दिन में, दो दिन में, एक हफ्ते में, एक महीने में, दो महीने में आलिम नहीं बनता। दुनिया का डॉक्टर बनने के लिए भी काफी साल चाहिए, इंजीनियर बनने के लिए क्या तीन साल, इंजीनियर पर से तीन साल में बन जाता, पहले कई साल पढ़ना पड़ेगा उसको बचपन से लेके वहां जब बनी, मतलब है कि वो इंजीनियर की उम्र तक पहुंच जाना तो कई साल लग जाते हैं। क्योंकि इल्म तालीम के दरमियान शैतान रुकावट डालने की कोशिश करता है, इसलिए खसूसियत से मतलब जो हदीस में हदीस शरीफ में आता है कि हर वो काम जिसकी इब्तिदा चाहशंबे से होती है इल्म नाजुक है, जिसके लिए एक दो साल नहीं कई साल चाहिए, इसलिए खसूसियत से चाहशंबे के दिन इल्म की इब्तिदा इसलिए की जाती है कि ताकि अल्लाह ताला इस रिवायत की बुनियाद पर इसलिए एहतमाम किया जाता है ताकि अल्लाह ताला इस सफर को अल्लाह ताला मुकम्मल फरमा दे इस तवील सफर। तो अब ये तफसील थी जो जमीन के पैदा करने की। अब आगे चलकर जो अल्लाह ताला फरमाता है कि जमीन और आसमान से कहा तुम दोनों वजूद में आ जाओ, तुम अगर ना भी चाहते तो वजूद में आना पड़ेगा। क्यों? इसलिए कि एक अम्र होता है तकवीनी, एक तशरी। तकवीनी का मतलब यह है कि आसमान और जमीन सारी कायनात से जो हुक्म हुआ करता है तकवीनी। तशरी का मतलब जिसमें मुकल्लफ किया जाता है। इंसान से मासियत तकसर हो सकता है, इंसान काफिर भी होता है, लेकिन जमीन आसमान काफिर नहीं होते, चरिंद परिंद काफिर नहीं होते। किसी सूरत में इनकार नहीं कर सकते, तुम्हें आना ही आना है, खुशी से आओ तो अल्लाह ताला की रजा भी मिलेगी। तो आसमान और जमीन किसी सूरत में इनकार कर ही नहीं सकते, इसलिए उन्होंने क्या कहा कि हम खुशी से हाजिर हो गए। खुशी से हाजिर हो गए क्या मतलब? जमीन से कहा अल्लाह तुम चश्मे निकाल, पहाड़ निकाल, नहरें निकाल, तो नहरें निकाल दी। और इधर किससे अल्लाह ने किससे फरमाया? आसमान से। हदीस शरीफ का मफू बयान कर हदीस शरीफ में आया कि किस तरह हाजिर हो जाओ, किस तरह हाजिर हो जाओ। आसमान से कहा गया आसमान तो अपने सूरज को पैदा कर, सूरज को निकाल दे, आसमान तो अपने चांद को निकाल दे, आसमान अपने सितारों को निकाल दे। तो उसी आसमान के अंदर सूरज पैदा हो गया, उसी आसमान के अंदर सितारे पैदा हो गए, उसी आसमान के अंदर अल्लाह ताला ने चांद को पैदा फरमा दिया। ये है इस आयत की तफसीर जो आने वाली। कि अब रहा यह कि इसमें अल्लाह ने यह फरमाया इसमें बरकतें रखी। कैसी बरकतें रखी? जमीन कितना देते हैं आप? एक दाना देते हैं, वापस कितना करती है? 100, 50, 100। एक दाना जब बार बार होता है तो जब भुट्टा लगता है तो उसके अंदर 100 दाने होते हैं। एक दरख्त जो आप फल का बोते हैं उसी एक तुख्म से एक दरख्त होता है 100 फल, कम से कम बता रहा हूं कई। अंदर जमीन के अंदर ऐसी बरकतें रखी है कि यानी जो देते हैं कई गुना देती है। और ये बरकत कितने साल से चल रही है? हजारों, वो यूरोपियन दुनिया जो यानी मतलब है क्या है? वो लोग कहते हैं, साइंटिस्ट, वो तो लाखों साल कहते हैं, अल्लाह ही बेहतर जानते हैं। हजारों साल भी मामूली बात है, हजारों साल से न चश्मे सूखे हैं न बोरियां सूखे हैं, हजारों साल से पानी भी मिल रहा है, हजारों साल से जिसको रोजी मिल रही है, आसमान बारिश बरसा रहा है, जमीन पैदा करी थकी नहीं, हम आप थक जा रहे हैं, मुसल से थकी नहीं, ये सूरज नहीं थका। ऐसा नहीं हुआ कि बहुत दिन आज रेस्ट लेना है, दोपहर में सूरज निकल रहा है, कभी ऐलान नहीं हुआ। मैं तो रोजाना सूरज निकल रहा है, रोजाना अपने काम में लगा हुआ है, जमीन अपने काम में लगी हुई है, गफलत बरत रहा है तो इंसान। अरे भाई पूरा दिन भर तेरे को नमाज पढ़ते नहीं रहना, 5 वक्त पढ़ो कर रहे, और ये दिन भर सूरज को रोशनी देना ही देना है, देना ही देना है, देना ही, चांद को रात भर रोशनी देना ही देना है, चश्मों को बहना ही बहना है। तो ये सारी के सारी मखलूक अल्लाह ताला के हुक्म में लगी हुई है। इंसान को बताया गया कि 5 वक्त अल्लाह की बारगाह में हाजिर होता, 5 वक्त अपने सदे को सदे में सबको रख दे। तो अब रहा इस तरह अल्लाह ने बेशुमार बरकतें रखी, गदाएं रखी। तो चुनाचे अब
आजकल की साइंस जो कहती है वो क्या कहती है कि कायनात मौजूद। लेकिन एक बात याद रखिए कि कुरान के मुताबिक जो हो जो चीज़ हो जाए, हम साइंस से कुरान के अहकाम को नहीं जाँचेंगे, खालिस अल्लाह का कलाम है, बल्कि साइंस को जाँचा जाएगा कुरान से, कुरान को नहीं जाँचा जाएगा, कुरान असल मेयार है। कई ऐसी साइंसी जो यानी बहुत से ऐसी यानी थ्योरी है, बहुत से ऐसे नजरियात है जो गलत साबित हुए, जो गलत साबित हुए जिसको कुरान ने हक सच करके बताया। आज 1400 साल गुजरने के बाद जो तहकीक 14वीं सदी में हुई है उसमें साइंटिस्ट हैरान है कि आज जिसका हम ख्वाब देख रहे हैं, आज हम जो जिन चीज़ों का मुशाहदा कर रहे हैं, आज से 1300 साल पहले का इंसान तो साइंस का ख्वाब भी नहीं देखा था। यकीनन ये जब अल्लाह ताला कुरान कलाम पाक में फरमाता है ये किसी इंसान का कलाम नहीं, यकीनन ये आलिय कायनात का कलाम है, ये अल्लाह का कलाम है, रब्बुल आलमीन का कलाम है। मुख्तलिफ आप अन्य हकायक को पढ़ेंगे कि साइंटिस्ट हैरान है कि किस तरह आज जिस नतीजे पर पहुंच रहे हैं हम पहुंचे हैं, कुरान के पहले कह दिया। अब जो मिसाल के तौर पर जमीन और आसमान की तख्लीक का जब मामला आया तो क्या कहा कि साइंस ने यह कहा कि बिग बैंग एक बड़ा धमाका हुआ, जमीन और आसमान उसी धमाके से यह आसमान वजूद में आया, इसी जमीन वजूद में आया। लेकिन साइंस का मामला यह है, साइंस से मखलूक तक जाकर रुक जाती है इस, और दीन यह सिखाता है मखलूक से आगे बढ़कर खालिक पर नजर रखो। इस्लाम की तालीम यह है कि मखलूक तक सिर्फ अपनी निगाहों को मत जमाओ, कि मखलूक से आगे बढ़कर कहां निगाह जमाओ, इस सारे कायनात का मुसब्बिल अज़बाब कौन है, इन अज़बाब को वजूद में लाने वाली कौन है, ये जो धमाका हुआ ये किसके हुक्म से हुआ, इस पर गौर करो, ये रब के हुक्म से हुआ। रब के हुक्म के बगैर इतना बड़ा धमाका नहीं हो सकता। जमीन और आसमान यानी आपस में जुदा होकर जमीन की सूरत में नहीं बन सकती, आसमान की तरह में नहीं बन सकती, उनकी निगाहें सिर्फ जमीन और आसमान तक ही जाकर टिक गई और खालिक़े अर्ज़ो समा तक नहीं पहुंच सकी। अल्लाह उसके रसूल ने हमें बताया कि देखो अज़बाब को मत देखो, अज़बाब के साथ मुसब्बिबुल अज़बाब को देखो, अज़बाब को पैदा करने वाला कौन है। ये इस्लाम की तालीम, साइंस की तालीम सिर्फ वहीं तक मखलूक तक ही पहुंचाती है और इस्लाम की तालीम रब तक पहुंचाती है। अब रहा यह कि अब ये जो साइंस कहती है, पहले तो सुन लीजिए कि आज बड़े साइंटिस्ट हैरान हैं, जो आज तहकीक हमने 1400 साल के बाद की है कुरान के नज़ूल के बाद। साइंस कुरान तो पहले कह चुका, 17वें पारे के आए थे, अवलम यरन लदीना कफर, क्या काफिरों ने नहीं देखा, अन्न समावाती वल अर्ज़ा, आसमान और जमीन काना तरत मिले हुए थे, जो अन्न समावाती वल अर्ज़ा काना तर रक्तन फतकना हुमा, हमने उनको खोल दिया। खोलेंगे कैसा, बहुत बड़े धमाके के बगैर, जो धमाका कह रहे हैं नहीं खोलता। आज ही बताया गया, अभी मालूम हुआ कि मसनवी तौर पर साइंटिस्टों ने जो आसमान और जमीन को दोनों की एक मसनवी सूरत बनाकर उसमें धमाका पैदा करने की कोशिश की, लेकिन दोनों अलग नहीं उसके, क्यों, यह खालिक कायनात जबरदस्त कुव्वत के बगैर भी नहीं जान हो सकता। उन्होंने एतराफ़ किया यकीनन ये कायनात का खालिक मालिक ही इनके अंदर जुदा ही जा सकता है, ये जमीन और आसमान जो मिले हुए थे अल्लाह के हुक्म से दोनों क्या हो गए, जुदा हो गए, एक जमीन बन गई दूसरा आसमान बन गया। क्या वलम यल, और यह भी इशारा कर दिया, क्या ईमान वालों ने देखा नहीं फरमाया, इशारा है कि क्योंकि ईमान की दावत किसे देना है, काफिरों को, मोमिन तो बगैर ही नहीं, मतलब ये कि शवाहद के भी बगैर दलाल के भी ईमान ला लेगा, क्योंकि इसका सफ़े अव्वल ही यही है कुरान का इब्तदाई, अल्लज़ीन यूमिनूना बिलगैब, जो गैब पर ईमान रखते हैं, समझ में आए या ना आए मोमिन का शेबा है, इसलिए काफिरों को तालीम। ये भी इशारा है कि साइंस की दुनिया में इस किस्म के जो तजुर्बे करेंगे काफिर करेंगे, अरे ईमान लाओ इतना सब देने के लिए, इसलिए अवलम यरन अवलम यरन भी फरमा सकता है, क्या इंसान ने नहीं देखा, नहीं फरमाया, बल्कि फरमाया क्या काफिरों ने नहीं देखा, अरे कभी का कभी इंतजार कर रहे हैं, अब इसके बाद ही भी इंतजार है, अल्लाह की तरफ आओ, फिर अल्लाह अल्लाह की तरफ भागो दौड़ो गया, इसलिए अल्लाह ने फरमाया। इसलिए ऐसी आयतों को जहां कुदरत के दलाइल की तरफ अल्लाह ने इशारा फरमाया, वहां काफिरों को दावत दी कि ईमान ला, सारे कायनात का खालिक मालिक वही है। अब रहा यह कि अब आइए और मजीद तफसील, तफसील यह है कि जैसे कि रिवायतों से साबित है कि अब उसी की तफसील जो यानी दोनों आसमान जमीन मिले हुए थे, तो आसमान जमीन के पैदा से पहले क्या था, सवाल यह आसमान जमीन के पैदा से पहले क्या था, समझने के लिए ऐसी ऐसी किताब का सहारा लेने की जरूरत नहीं है जिसके बाद ये कहे कि रिवायत मुतबर है या नहीं है, खुद कुरान करीम अल्लाह ने बयान फरमा दिया। कहाँ बयान फरमा दिया, 12वें पारे में पहले रुकू में, वहुवल्लज़ी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम
وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء وهي ذات جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اور اس کا عرش کس پر تھا اس وقت کس پر تھا پانی پر تھا اس کا عرش وكان عرشه على الماء تو اللہ نے آسمان و زمین کی پیدائش کے بعد یہ فرما رہا ہے اشارہ فرما رہا ہے آسمان و زمین سے پہلے کیا تھا پانی تھا اس لیے قرآن کریم کی قاعدہ ہے کہ یعنی ہر چیز کی اصل کیا ہے پانی وجعلنا من الماء كل شيء حي اور اسی سترہ پاری کی آیت ہے ہم نے پانی سے ہم نے زندہ کو پیدا کیا تو اب یہ جو پانی تھا عرش پر اللہ نے پیدائش کا ارادہ فرمایا اللہ کی نظر عنایت یہ ہے کہ اللہ کی نظر جلال جو اس پانی پر پڑی اس پانی پر پڑی تو اس پانی کے اندر جوش پیدا ہوا سکونت پیدا ہوا سکونت یعنی جو عربی میں قیس سے کہا گیا گرم ہو گیا پانی یہ گیاسی کے گولے کہتے ہیں نا آپ کی سائنس گیاس کا گولا تھا بن گیا تو گیاس کا گولا کس نے پیدا کیا یہ اللہ نے پیدا کیا اب جب پانی جب جوش میں آئے گا تو کیا ہوگا کہ ایک تو یہ کہ جھاگ مارے گا دوسرے کہ اس سے دھواں نکلے گا جب زیادہ گرم ہو جائے گرم بھی ہوا جھاگ مارنے کو دھواں نکلے گا جب دھواں نکلا تو آسمان بنا جو جھاگ کو پھیلایا تو زمین بن گئی جھاگ کو پھیلایا تو زمین بن گئی اور دھواں کس میں اسی کو جو دھواں جو اللہ تعالیٰ آگے فرما رہا ہے کہ آسمان کیا تھا پہلے دھواں تھا اسی کو آج جدید سائنس میں گیس کہا جاتا ہے ہائیڈروجن ہیلیومینیم وغیرہ جو اصطلاحات ہے کہ ان کے ترکیب سے اللہ نے سیاروں کو پیدا فرمایا یہی وہ جو گیس کر رہے ہیں اسی کو اللہ نے دخان فرمایا قرآن میں دخان کی صورت کو اللہ نے آسمان کی صورت میں چاند کی صورت میں ستاروں کی صورت میں اللہ نے تبدیل فرما دی اب رہا یہ کہ اب جو زمین کا جو حصہ جو سب سے پہلا جھاگ آیا وہ کون سا حصہ تھا وہ حصہ تھا زمین کا دل دل عام کہہ کر عام طور پہ درمیان میں مراد دیا جاتا ہے قلب قلب ارض کون ہے قلب ارض مرکز ارض کون ہے جسے ام القریٰ کہا جاتا ہے ام القریٰ کے معنی کیا ہے سارے دنیا کے گاؤں بستیوں کی ماں ماں کا مطلب کیا ہے اصل وہ ہے مکہ مکرمہ مکہ مکرمہ کون سی زمین خانقاہ بیت اللہ وہ زمین کا حصہ کہ جو جھاگ مارنے لگی اور یقینا اللہ نے کیا فرمایا تو وجود میں آ جاؤ یقینا جب وہ جھاگ مارے گا تو اس جھاگ سے کہا کہ تو وجود میں آ جا کیا بن جا زمین بن جا تو دھوئے سے کیا کہا ابھی آگے آنے والی ہے میلاد کے سمجھتے چلے جائیے آگے آنے والی کی تفسیر بھی ہو رہی ہے اس آسمان کے اس دھوئے سے کیا کہا آسمان ہو گیا یہ آسمان ہو گیا اور یہ کیا بن گئی زمین بن گئی ہے تو ان دونوں نے کیا کہا ہم خوشی سے آ رہے ہم خوشی سے آ رہے تو بعد مفسر نے کہا کہ یہ معنوی طور پر اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کے طور پہ ہے زبان تو انسان کو دیے یہ نہیں کہہ سکتے ارے خالق کائنات جس کو چاہے زبان دے دے اب جو عمل کر رہے ہیں اس عمل کی کوئی صورت دکھائی دے رہی عمل کرتے کچھ دکھ رہا لیکن عالم غیب میں یہ عالم شہادت ہے ہر عمل کی صورت ہے جب عمل جب انسان قبر میں رکھا جاتا ہے ایک انتہائی خطرناک قسم کا آدمی آئے گا جس کی وحشت کس کے اوسم قطع ہو جائیں گے وہ کہیں گے کہ یہ قبر کی تنگی ہی میرے لیے وحشت کے لیے کیا کم تھی تو میرے لیے بلا کیوں بن کر آیا چلے گیا تو کون ہے میں تجھ سے جدا نہیں ہوں میں تیرے برے اعمال اور ایک شخص تنہائی کے عالم میں جب رہے گا اچانک ایک خوبصورت انتہائی حسین جمیل جس کو دیکھنے کے بعد ساری وحشت ختم ہو جائے مصیبتیں ختم ہو جائے تمام تکالیف ختم ہو جائے فرمایا تو کون ہے جو تو میری وحشت میں آیا میں تیرا نیک عمل ہوں میں تجھ سے جدا نہیں ہوں پڑھ لیجیے مشکات النساء کے غلط تو عمل کو یعنی اللہ تعالیٰ اس عمل کو صورت دے سکتا ہے یقیناً آسمان اور زمین کو بھی اللہ تعالیٰ زبان دے سکتا ہے آسمان اور زمین نے معنوی طور پر نہیں مجازی طور پر نہیں حقیقت میں جواب دیا ہم حاضر ہیں وجود میں آنے کے اس لیے تو حدیث میں آیا کہ جب فرعون فرعون یہ ختم ہو گئے تو کیا کہا اللہ نے وما بقت علی السماء والارض وما كانوا منذرین نہ آسمان نے رویا نہ زمین نے گرچہ کہ اس کے بھی تعویلات کیے گئے لیکن آسمان افسوس کرتا ہے زمین بھی افسوس کرتی ہے کہ رواج سے ثابت ہے
जिस मुकाम पर कसरत से जब अल्लाह वाला इबादत करता है और जमीन का हिस्सा रोती है उस पर जाने तक, दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद जमीन का हिस्सा रोती है, तो चुनाचे आसमान और जमीन के इस जवाब देने को हकीकी माने पर महमूद किया जाता है। बहुत से मुफस्सिरीन इस जानिब गए। अब कौन सा हिस्सा सबसे पहले जवाब दिया, कौन सा हिस्सा सबसे पहले जवाब दिया? वही हिस्सा जिसे आप बैतुल्लाह कहते हैं, जमीन का कल्ब। आज भी साइंटिस्ट हैरान है, किसी भी चीज को दरमियान से शुरू की बना जाता है तो डेवलप किया जाता है तो वो जमीन का हिस्सा। ये तो जवाब, ये तो कुरान हजारों साल पहले ये वाकया हुआ है कि यानी जिसका जिसकी रिवायत है तो आपको रिवायत यानी मतलब है कि बहुत कई सौ साल पहले की गई है। साइंटिस्ट हैरान है कि आज भी खाने काबा जमीन के बिल्कुल दरमियान हिस्से में, इसकी वजह बिल्कुल सेंटर में है। बिल्कुल ऐसे कई यानी मौकिन ने इस बात को साबित करके बताया। तो जमीन के उस हिस्से ने जब जवाब दिया तो सारे कायनात में उसको अफजल बना दिया गया, जहां की दो रकात नमाज 1,00,000 के बराबर। क्यों? ये अल्लाह का जवाब देने का नतीजा है जो जवाब। और यही नहीं, जमीन के अब आसमान ने भी जवाब दिया। आसमान में कौन सा हिस्सा जवाब दिया? इसी बैतुल्लाह के बिलमुकाबिल सातवें आसमान में बैतुल मामूर है। जिस तरह इस खाने काबा का तवाफ इंसान करते हैं, उस बैतुल मामूर का तवाफ फरिश्ते करते हैं। इसलिए खुदा ना कास्ता किसी वाकई की वजह से बैतुल्लाह की इमारत भी मुनहतिम हो जाए तो बैतुल्लाह दीवारों का नाम नहीं, उस जमीन का नाम है, यहां से लेकर वहां तक बैतुल्लाह ही समझा जाए। यही वजह है इसलिए कि जमीन जो अल्लाह ताला की, ये तो बैतुल्लाह तो बैतुल्लाह है, उससे नस्बत रखने वाली जो जमीन है, मस्जिदें हैं, वो भी वहां हमेशा के लिए वक्फ हो जाती है अल्लाह का घर समझा जाए। अब तो अब अल्लाह ने आसमान के उस हिस्से को अफजल बना दिया जहां फरिश्ते तवाफ करते हैं, इसी बिल मुकाबिल यानी इसी बिल खाने काबा के बिल मुकाबिल फरिश्तों का क़िबला है, फरिश्तों का बैतुल मामूर जिसे कहा जाता है। अब जिसने जवाब दिया उसी जमीन के हिस्से को अल्लाह ताला ने, उस जमीन के जर्रे से अल्लाह ने, उसी की मिट्टी से, ये कौन फरमा रहे हैं? तफसीरुल बयान में है, हजरत सैयदना इब्ने अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, उसी जर्रे से उसी मिट्टी से अल्लाह ने अपने हबीब पाक को पैदा फरमाया। जो जिस जर्रे ने, जिस मिट्टी ने सबसे पहले जवाब दिया, उसी मिट्टी को आपकी असल बना दी, उसी मिट्टी को आपकी असल बना। यही नहीं, वो मिट्टी अफजल हो गई, वही मिट्टी आपकी तखलीक का असल, तखलीक के लिए असल ठहराई गई। यही नहीं, सबसे पहले अल्लाह ने फरमाया अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो सबसे पहले किसने जवाब दिया? आलू वाला हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर ने जवाब दिया। आपके मुताबात में सारे के सारे अंबिया, सारी की सारी मखलूक ने भला कहा, और वहां भी इमाम कौन थे? वहां भी इमाम हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपके जवाब पर सारी मखलूक ने भला कहा, तो सारी मखलूक पर उस वक्त से एहसान है, उस वक्त से एहसान है कि उस वक्त भी यानी किसकी जरूरत थी? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जरूरत थी। कि क्या जवाब दे आखिर, ये किसने सिखाया? नबी ने सिखाया। नबी ने भला कहा तो सबने भला कहा, भला कहा बे निकला ना, बिस्मिल्लाह इसी से निकली, इसलिए कुरान का पहला हर्फ बन गया। नबी के जबान से निकलने वाला जो पहला हर्फ बा था, उसी बा से कुरान की इब्तिदा की गई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुरान में लिखा होता है सबसे पहले। अब यहां एक अहम बात, एक रिवायत में भी आता है कि तुर्बतुल अर्दी मदफन, इंसान की जो जमीन की जो मिट्टी होती है वही उसका मदफन होता है, जिस जमीन के हिस्से से पैदा होता है वही दफन होता है। रिवायत में आता है, यह तफसीरुल बयान में आता है कि जहां की मिट्टी से उसे उसकी पैदाइश होती है, कहीं का भी हो, कहीं भी जाके बस जाए, एक जगह पैदा हुआ, जाके 60-70-80 साल कितनी भी दूर रहनी जाके गुजार ले, ये मिट्टी कहाँ की होती है? जहां से वो पैदा हुआ था, वो उसी की मदफन। अब यहां एक सवाल पैदा हुआ, जब अल्लाह के हबीब जो जर्रा, जिस जर्रे ने सबसे पहले जवाब दिया, जिस मिट्टी के जौहर ने, पाक जौहर ने जवाब दिया, वही अल्लाह के हबीब की तखलीक का जौहर था, तो लेकिन आप कहाँ आराम फरमा रहे हैं? मदीने मुनव्वरा, मदीने मुनव्वरा में। ये किस तरह, ये फिर रिवायत का तदबीर कैसे होगी? एक तो एक बाज मौरिकीन ने, तारीख मक्का में भी ये रिवायत मौजूद है, बताया गया कि वो जर्रा जिसने जवाब दिया था जमीन का,
वो जर्रा चमकदार नमूदार हुआ करता था तूफान नूह तक, तूफान नूह तक भी वो जर्रा यानी मतलब के चमका करता था। तूफान नूह ने उस जर्रे को मिट्टी के बहाया कहां तक? मदीने मुनव्वरा तक, ताकि ये भी हरम बन जाए, ताकि वो भी हरम बन जाए, ताकि ये भी हरम बन जाए, वो भी हरम बन जाए। तो इस जर्रे को अल्लाह की हिकमत ये हुई कि सबकी मिट्टी तो उसी जगह की, लेकिन अल्लाह के हबीब की मिट्टी यहां की भी है और वहां की भी है। तो उस मिट्टी को बहाया गया कहां तक? जहां आप आराम फरमा रहे हैं, जहां आप आराम फरमा रहे हैं उस मिट्टी को वहां पहुंचाया गया। खुद और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने बज़र ने फरमाया कि ने भी फरमाया कि आप ही उसी यानी जर्रे से पैदा किया गया। तो यह बताया गया जब जर्रा रोशन हुआ, अभी आप सुन चुके हैं कि रोशनी हुई, उस रोशनी के जौहर नीम यहां से लेकर वहां तक जहां आप आराम फरमा रहे हैं वहां जौहर के जब हिस्से गिनने लगे तो लिहाजा ये भी गया आपकी मतफन का हिस्सा बन गया। तो गया आपकी तुराब यहां भी है और वहां भी है, क्योंकि उसी जौहर उसी मिट्टी के जौहर कहां गिरे? मदीने में गिरे, इसलिए बताया गया। और हजरत इमाम मालिक ने और एक बात कही कि हजरत इमाम मालिक अबके जबके नहीं, पहली सदी के आखिर में पैदा हुए, दूसरी सदी के निसफ तक जिनका जमाना है, इमाम आदम अलैहि सलाम से कुछ साल, हजरत इमाम आदम अलैहि सलाम 80 हिजरी में पैदा हुए, कुछ साल बाद पैदा हुआ कौन? हजरत इमाम मालिक। अब फरमाते हैं जैसे सैयदना अबू बकर सिद्दीक उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला की फजीलत का राज मैं समझता हूँ कि अल्लाह की हबीब की मिट्टी से आप पैदा किए, क्योंकि ये मिट्टी जब इस रिवायत की रोशनी में उस मिट्टी से मिली हुई है, आप वहीं फरमा रहे हैं जहां इंसान दफन होता है वहीं से उसकी मिट्टी होती है। अल्लाह के नबी की मिट्टी की बरकत से अल्लाह ने इन दोनों को फजीलत अता फरमाई, एक हजरत इमाम मालिक। अब आइए अभी अल्लाह ने और एक भी बता दो फी अरब के क्या कितने दिनों में? चार दिन, चार की आंखों से ये भी जानने की जरूरत है इंसान, इंसान को भी फिक्र होती है कि चार बता दिए तो अच्छा रहता है, चार भी क्या है, दो दिन में आसमान, यही चार है जिससे हर एक को दो चार होना जरूरी है, उसके बगैर नहीं, चारा ही नहीं है, उसके बगैर कोई चारा नहीं है, चार से ताल्लुक होना जरूरी है। यहाँ तक कि अल्लाह ने अल्लाह को नाम की जरूरत नहीं है, हमारी यानी मतलब है कि अल्लाह ताला मारिफत के लिए नाम बनाया, नाम हम आपको हमको जरूरत है तो मुश्किल हो जाएगी कौन, अरे वो कौन, आपका मामला इलाज भी नहीं होगा, आपका काम भी नहीं होगा, वो बोलते बैठेंगे, नाम रखना पड़ेगा। अल्लाह को नाम रखने की जरूरत नहीं है, हमारे लिए नाम रखा है, क्यों? कि उसकी मोहब्बत के लिए कुछ ना कुछ जरिया चाहिए ना। अल्लाह तो मकान मकानिया से पाक है, जमान जमानिया से पाक है, तो चुनाचे अल्लाह जो नाम है इसमें आदम है, जैसा कि बाज़ुओं ने फरमाया, तो ये भी चार हरूफ पर मुश्तमिल है। अल्लाह ने अपने हबीब का नाम भी जो रखा तो चार, यहां भी नुक्ता नहीं वहां भी नुक्ता नहीं, यहां भी तजदीद है वहां भी तजदीद है। तो अल्लाह के महबूब भी यूं तो बहुत से महबूब है, उन महबूबों में महबूब कितने? चार। उन महबूबों में महबूब कितने? चार। साहबा चार, अहले बैत चार। साहबा कौन चार? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु, अली रज़ी अल्लाह अन्हु, इधर हजरत सैयदना मखदूमे कायनात फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, सैयदना मौला कायनात सैयदना अली मुतज़क्कर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु, इसी चार से पंजतन बने, इसी चार से सहाबा के पंजतन भी इसी चार से होता है। ये चार वो चार, ये चार है कि असली भी अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी ये अहले बैत की भी, ये चारों खुलफा आयशीन है, दोनों भी हजरत अली अलैहिस्सलाम, बहसियत सहाबी यहाँ अली रज़ी अल्लाह अन्हु, बहसियत अहले बैत यहाँ भी मौजूद है, ये चार में भी हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु मौजूद है, उस चार में भी हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु मौजूद है। आगे चल के अल्लाह ने अइमे शरीयत को भी चार बनाया, इमाम आदम अलैहि सलाम, ये पूरी दुनिया चार है, आप लोगों चार से वाबस्ता रखे बगैर तो हिदायत नहीं मिल सकती, क्योंकि ये चारों वो चारों फिर इधर चार से कुछ हक मानिए चले एक रास्ते पर, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हंबल, फिर अइमे अरबे तरीक़त ने कितने बनाया? चार बनाया, हजरत हुजूर गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत हाजी अजमेरी अलैहि रहमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत शहाबुद्दीन सहरवर्दी, हजरत बहाउद्दीन नक्शबंद, ये चार। ऐसे बहुत सी अभी बड़ी तफसील हो जाएगी, लेकिन इतना भी अगर समझ मतलब एक जहन रख लिए तो चार की हिकमत भी समझ में आ जाती है। तो सवाल सायरीन अभी इसकी तफसील बयान कर दीजिए, सुम्मत सवाइल समाई, फिर आसमान की तरफ अल्लाह ताला रुख किया, मुतवज्जिह हुआ, वही दुकान
और वो क्या धुएं की सूरत में था, धुएं की सूरत में था, जिसको आप यानी आजकल के साइंस में से यानी उसी धुएं को गैस कहा जाता है, गैस की सूरत में था। अल्लाह ने उसी से सितारे सैारे यहां तक के बताया गया ऐसी दूरबीनें भी ईजाद कर ली गई, तो वो सैारे थे जिससे आज तक भी बताते हैं कि सैारों का वजूद अमल में आता है। तो वो दूरबीनों से देखा गया सैारे के वजूद से पहले धुआं ही नहीं है। आजकल के साइंस ऐसे से अपने दूरबीनों से उन्होंने देखा कि सैारे उसी धुएं से एक धुआं के मानिंग उन्होंने देखा जिस धुएं से सैारों का वजूद अमल में आता है। वही दुकान उसके बाद अल्लाह ने आसमानों और एक अहम बात बता दूं, जो बिग बैंग का जो इनका नजरिया है साइंटिस्ट का, तो उन्होंने यहाँ आजकल के दौर में बेशुमार जो तब्दीलियाँ वगैरह आ रही है उसकी रोशनी में जो उन्होंने मुशाहदा किया तो बताया कि एक बिग बैंग तो हो चुका है जिससे कायनात वजूद में आई, उसके एक्सपेंशन का सिला यानी मतलब एक्सपेंशन है, जमीन को बढ़ाते गया, जमीन को बढ़ाते गया, बढ़ाते गया, आखिर में ऐसा हो जाएगा कि जमीन सुखड़ जाएगी, जमीन सुखड़ती जाएगी, सुखड़ती जाएगी। आज ही एक इसी हफ्ते की न्यूज़ है कि ऐसे ऐसे यानी समंदर में तूफान उठ रहे हैं, डर यह है कि कहीं जमीन खत्म ना हो जाए। आसमान करीब है, हाल ही की यानी मतलब है कि आम हो चुकी है अंग्रेजों की, कि हैरान है कि वो आसमान वो यानी पाँच छः साल के अंदर जो ये जो समंदरों के अंदर जो तुगियानियाँ हैं जमीन उससे ले रहे हैं, बल्कि बताया जाता है कि समंदर के अतराफ अकनाफ हिस्से यानी हालात को ऐसे बता रहे हैं कि वो डूब जाएंगे, और वो निशानदेही भी की गई है। तो चुनाचे उन्होंने ये पूरी ये तमाम तब्दीलियों की रोशनी में उन्होंने ये कहा एक बिग बैंग तो हो चुका, और अंग्रेजों ने एक हाल ही में उन्होंने मतलब है कि ये तहकीक की है एक बहुत बड़ा बिग बैंग होने वाला है, उसी बिग बैंग को हम कहते हैं कियामत। कियामत क्यों? अल्लाह ताला फरमाता है ये बिग बैंग को ये तहकीक कह रहे हैं, अल्लाह इस बिग बैंग की तरफ इशारा पहले फरमा दिया। क्या फरमाया? इन ज़लज़लत अस्साअत शय्युन अज़ीम, कियामत का ज़लज़ला बहुत ही बड़ा है, ट्रेमेंडस जिसको इंग्लिश में कहते हैं, शय्युन अज़ीम, इन ज़लज़लत अस्साअत शय्युन अज़ीम। तो चुनाचे कियामत का ज़लज़ला जो होगा ऐसा ज़लज़ला होगा हामिला का हमल ज़ाया हो जाएगा, वो अपने दूध बीते बच्चे को छोड़ देगी। याहिन नासुतकु औबिल्लाहि शदनी याहिन नासुतकु रब्बकुम इन ज़लज़लत अस्साअत शय्युन अज़ीम यौमा तरौनाहा तज़हलु कुल्लु मुर्ज़िअतिन अम्मा अज़ाब व तज़ाउ कुल्लु ज़ातिन हमलिन हमलहा وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ۔ یہی جو بگ بینگ کی جو یہ لوگ تحقیق کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے پہلے فرما دیا کہ یہ ساری دنیا کے فنا ہونے کا وقت ہے جس کو قیامت کہا جاتا ہے۔ تب اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں کا ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ یہ سارے کائنات کا جو خالق عظیم خالق مالک ہے، تو کیا تم اس کے ساتھ کسی کو شریک قرار دے سکتے ہو؟ کیا اس کا کوئی مد مقابلے ہو سکتا ہے؟ کیا اس کی برابر بھی برابر ہو سکتا ہے؟ अभी भी तुम मैंने मतलब है कि अगर अब ईमान नहीं लाते हैं, अभी अल्लाह के बारगाह में रुजू नहीं होते हैं, याद रखो तुम ऐसे ही मुब्तला यानी अदा मुब्तला किए जाएंगे जैसे कि पहली कौमें मुब्तला किए गए। अब उसका इशाद हो रहा है फ़ैन आरदू, इन सारी अल्लाह की कुदरत कामिला की निशानियों को देखने के बावजूद भी अगर एराज करेंगे तो फ़कुल, तो आप कह दीजिए अंदर तुकुम, मैंने तुम्हें डराया। कोई बात अरबी ज़बान में कतई होती है तो उसको पास्टर्स में कहा जाता है, यानी मतलब है कि बिल्कुल ये कतई है कि जो दूसरे कौमों पर अदाब आया इस वाक़े की कतियत को बयान किया। इसलिए अल्लाह ने क़ियामत की बातों को अक्सर माजी में बयान फरमाता है, ये वाक़े होगी वाक़े होने वाली। तो इसी तरह अंदर तक मैंने डराया यानी मैं तुम्हें डराता हूँ। साइख कड़क, बिजली की कई कड़क, और साइखा कहते हैं कि ऐसी कड़क के जिससे इंसान के होश हवास खत्म हो जाए। मुरादी माने साइखा के माने बिजली ही नहीं, साइखा के माने मतलब है कि ऐसी चीज़ के जिससे इंसान हलाक हो जाए, इस अज़ाब को भी साइखा कहा जाता है, क्योंकि कौम आद कौम समूद दोनों के लिए तरफ से साइखा कह रहा है कहा जा रहा है। गरचे के यानी मतलब है कि अज़ाब की नवीयत अलग थी, एक जगह हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम इंशाअल्लाह तफसील आइंदा नहीं बयान की जाएगी, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने ऐसी चीख मारी जिस चीख की वजह से सारे के सारे कौम समूद मर गई। तो चुनाचे यहाँ हकीकत में बिजलियाँ गिरी भी कहाँ यानी कौम हूद हवाएँ चली बिजलियाँ, तो वहाँ पर साइखा के मुरादी माने ये है कि जिस तरह एक कड़क खतरनाक कड़क गरज की सूरत में हलाकत होती है, गरज या तो बिजली का नतीजा हो या कड़क या किसी आवाज़ का नतीजा हो या ज़लज़ले का नतीजा हो, हर एक को साइखा कहा गया। इसलिए उम्मी एतबार से अल्लाह ताला फरमाया अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम उनसे कह दो हबीब कि मैं तुम्हें जैसा कि यानी उस खतरनाक अजाब से डराता हूँ जैसा कि अजाब आज समुद्र पर आया साइखा आज समुद्र,
इस जात मुरसुल जो कि फरिश्ते आए मेरी ऐदी हैं उनके आगे उनके पीछे, एक माना बयान किया गया मुहावरे में आगे से पीछे से हर किस्म के तरीके से उनको उनको अल्लाह ताला की तरफ दावत दी लेकिन उन्होंने इनकार किया। दूसरा माने बयान किया गया कि उनसे पहले भी आए अंबिया उनके बाद भी आए, तो हमें अल्लाह ताला यही एक पैगाम को लेकर आए अल्लाह के सिवा किसी की बात न करना। लेकिन उन्होंने क्या कहा, लौशा रब्बुना कि हमारा रब चाहता तो अनजल मलाइकतन तो फरिश्तों को नाजिल फरमाता हमारी हिदायत के लिए, फैनबिमा अरसलतुम बिही काफिरून जिस मैसेज के साथ जिस पैगाम के साथ तुम्हें भेजा गया काफिर है। इसकी बात चौधरी तो इससे पहले भी दरसों में की गई कि ये काफिर समझते थे कि बशर अल्लाह का नबी नहीं हो सकता है, इसलिए वो ताजुब क्या करते थे कि क्या बशर अल्लाह के रसूल है कैसे, तो अल्लाह ने उसका इनकार किया। अगर ये फरिश्ते भेजे जाते, अगर दो ही सूरतें होती, फरिश्ता असली सूरत में आता किसी देख किसी को देखने की ताब नहीं, कोई इंसान फरिश्ते को असली सूरत में नहीं देख सकता, तो चुनाचे अब फरिश्ता अगर इंसान की सूरत में आता तो ये कहते कि ये वही है या नहीं एतराज करते, यह है कि फरिश्ता फरिश्ते की सूरत में आता फरिश्ते की सूरत में नहीं आता बल्कि ऐसी सूरत में आता है कि जो बर्दाश्त कर सकते हैं, तो कहते कि हमारी जिन्स से नहीं है इसलिए हमारी इनकी उनके उनकी बातें हमारे लिए मोतबर नहीं, हमारी जिन्स का होता तो हम उसकी बात मानते। इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि देखो कि फरिश्ते आते तो तुम्हें भी तुम्हें नहीं तुम्हारे माप पर मामला मुश्तबे हो जाता। यकीनन अल्लाह ताला अपने बंदों में से मुंतखब करके अल्लाह ताला क्या क्या करता है, यानी इंसान ही में से अल्लाह ताला मुंतखब फरमा कर फरिश्ते रसूल बनाता है नबी बनाता है। इसलिए बशरियत का रिसालत का जमा होना मुतजाद नहीं, जैसे बशरियत नूरानियत दोनों जमा हो सकते हैं। अब रहा यह कि सुन लीजिए आद समूद या कौम में कब थी, ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले थी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद नूह अलैहिस्सलाम, क्योंकि तकरीबन दुनिया के बहुत यानी बेशुमार अंबिया के जो नाम लेते हैं सब किसके बाद है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम। लेकिन कौम आद की तरफ जिस नबी को भेजा गया उस नबी का नाम क्या है, हजरत हूद अलैहिस्सलाम। और कौम समित की तरफ जिस नबी को भेजा गया उस नबी का नाम क्या है, हजरत सारे अलैहिस्सलाम। इनका जमाना कब है, इनका जमाना हजरत नूह अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने के दरमियान, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले हजरत नूह अलैहिस्सलाम से बाद। इंशाअल्लाह ताला इसकी तफसील आने वाले दस अल्लाह ताला फअम्मा रहा आद यानी उन्होंने जमीन में तकब्बुर किया तबाह कर दिए गए, और रहा समूद उनका अंजाम ऐसे हुआ। इंशाअल्लाह ताला कौम आद क्या थी, उनका गुनाह क्या था, कैसे हलाक किए गए, कौम समूद कैसी थी, उन्होंने क्या गुनाह किया था, उनका अंजाम कैसा हुआ, इंशाअल्लाह ताला इसकी तफसील आगे बयान की जाएगी। उस आखिर में दुआ करता है अल्लाह हमारी इस मजलिस को कबूल फरमा, हमें कुरान करीम को समझने की तौफीक अता फरमा, उसके तकाज़ों को मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमें अपने अवामिर का पाबंद नमाई से तने